अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय चैनल। जैसे कि आप लोगों को पिछली वीडियो में हमने बताया था कि हमने घर का काम शुरू किया है, तो अभी वहाँ जाते हैं कि काम किधर तक पहुँच गया है। तो आओ चलते हैं वीडियो की तरफ। तो ये दो बच्चे हैं, एक का नाम अरसलान है और दूसरे का नाम जिब्रान है। ये भी हमारे साथ इस व्लॉग में शामिल हैं। गाइस हम बस पहुँचने वाले हैं अपने घर की तरफ। आप लोगों को भी दिखाएंगे कि काम किधर तक पहुँच गया। काम बड़ा तेज़ी से हो रहा है। ये रहा जी हमारा काम, अपडेटेड काम। और जो आप लोगों को मैं दिखा रहा हूँ, ये कर्नल घर है, एक कर्नल बंगला हम बना रहे हैं। तो ये डबल स्टोरी है। तो अभी अंदर चलते हैं। अच्छा, आप लोगों का कमरा कहाँ है? आज हम ही दिखाते हैं। ये ईंट वगैरह भी लेकर आए हैं ट्रक में आज। ये भी आप लोग देख सकते हो, ये सारा काम हो रहा है यहाँ पे। और इसके इर्द गिर्द ये भी आप लोग देख रहे हो, ये भी देख सकते हो। ये साथ में ये भी सब नया काम हुआ है इसमें। ये काम भी आप लोग देख सकते हो, ये भी जो है बिल्कुल कंप्लीट होने को है। और ये जिब्रान का कमरा है, हमारा कमरा है। ये आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे ये वगैरह भी लगी हुई है। तो ये इसके साथ एक अटैच बाथरूम है इस कमरे के साथ। ये अरसलान है, ये अरसलान का कमरा है। ये देखो इतना खुश हो रहा है अपने घर के लिए। हाँ जिब्रान, तो और किचन का है तुम्हारा? ये किचन है जी। ये मम्मा, ये हमारा किचन है। कौन सा? ये वाला हमारा किचन है। और ये अलमारी का जगह है। और इसके साथ साथ ये भी बनाया हुआ है, ये भी तकरीबन कंप्लीट होने को है। तो ये पूरा जो है ना एक कर्नल बंगला जो है हम बना रहे हैं। ये डबल स्टोरी है। तो आप लोग ये भी देख रहे हो। अभी साथ साथ हम आपको एक एक कमरा भी दिखा रहे हैं। तो आप लोगों को ये कैसा लगता है जी? तो ये हमारा वर्क जारी है। ये जिब्रान क्या कहता है? जिब्रान मुझे फोन दो, मैं अपने आप पैनल लगाई दूंगा। आओ। ये भी यहाँ पर भी बड़ा ज़बरदस्त काम हो रहा है। ये जो है ये चौक है, इनकी हुजरा यहाँ मेहमानों की जगह है। और ये जो है ये मेरे अब्बू का घर है, मतलब अब्बू का कमरा वगैरह है। ये इन लोगों ने ये चीज़ें भी तैयार की गई है। और इसके साथ एक ये बाथरूम भी अटैच है। मज़ेदार चीज़ इसमें ये है इसका जो हुजरा है। तो ये भी आप लोग मतलब देख रहे हो, इनमें से ये काम सारा हुआ है। ये देखो, ये बैठक है जी, हुजरा। और ये तमाम घर की रिव्यू मैंने आप लोगों को दी। तो बताइए जी आप लोगों को हमारे घर कैसा लगा। ये एक टैंकी है पानी के लिए। तो ये बाकी जगह इंशाल्लाह कुछ ही दिनों में ये कंप्लीट हो जाएगा। वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल पे सब्सक्राइब करें। बाय।